अक्सर लोग जाल के बारे में भी मैसेज करते हैं कि जाल इनका काफ़ी हल्का है। तो बहुत शुक्रिया आप सब दोस्तों का, आप मेरे इतने खैर ख्वाह हैं, मैसेज वगैरह मुझे कर देते हैं। तो इंशाल्लाह अनकरीब ही मैं इनके लिए जगह बना रहा हूँ नीचे, वो जगह भी मैं आपको दिखाता हूँ। तो इंशाल्लाह फिर अच्छा मास्टर केज वाली जाली जो है वो लगाएंगे हम, ताकि ये और महफूज हो सकें। जो जो बात भी हो या कोई ऐसी एक्सपीरियंस वाली बात हो मुझे लाजमी बताया करें। चलो कुछ मुझसे सीख लेंगे आप, कुछ आपसे मैं सीख लूँगा, ऐसे ही लगा रहेगा। ये माशाल्लाह सफाई करने के बाद थोड़ा सा पानी का छिड़काव किया, क्योंकि पंजाब की गर्मी का तो आप सबको पता है, फिर ये भी है भी ये छत पे, तो इस वजह से मैंने थोड़ा सा पानी का छिड़काव किया ताकि दोपहर को ये ठंडा रह सके। और बाकी ये मकई, काले चने और बाजरा मैंने इनको दे दिया है। ये अभी इनकी सुबह की फीड है। घंटा एक लेट हो गया है, लेकिन अब ये मतलब सही खाएंगे। पहले तो नखरे करते हैं अगर इनको जल्दी दिया जाए। सूरजमुखी ख़त्म हो गई थी, वो मैं ले आया हूँ, तो उनको अभी वॉश करना है, क्योंकि मिट्टी वगैरह, धूड़, मसाले वगैरह लगे होते हैं। तो बाज़ार से जो चीज़ भी इनके लिए आए वो लाजमी वॉश किया करें, तो आप किसी भी किस्म से नुकसान से बच सकते हैं। ये देखें सूरजमुखी को मैंने वॉश कर दिया मुकम्मल। अब ये सूखने के लिए इसे मैंने बोरे के ऊपर रख दिया है। काम से छुट्टी पे होने का यही फ़ायदा होता है कि मैं इनको प्रॉपर टाइम दे सकता हूँ। ये सारे माशाल्लाह बड़े अच्छे तरीके से खा रहे हैं। देखें ग्रीन फिशर और रात दोनों फीड खा रहे हैं माशाल्लाह।